जैसे इसमें शेर भालू चीता हर जानवर रनिंग रोड है, इसमें नहीं कोई दिखता है। देखिए नज़ारा भाई साहब, देखिए टर्न अंधा मोड़, अंधा क्या बिल्कुल अंधा मोड़ है। देखिए कितना फोटो क्लिक करवाइएगा प्रदीप जी, ऐसे ही है ये सतपुरा रेंज का पहाड़ी है। रेंज में घूमे हुए सतपुरा के घने जंगल, ऊँघते अनमने जंगल, में डूबे हुए से ऊँघते अनमने जंगल। क्या जी का घास चुप है, पात चुप है, और क्या तो था भूल गए पूरा। टेंथ का 9th में था तो बिहार बोर्ड में कहीं पर भी आपको मिल जाएंगे। ट्रक वाले भाई साहब हैं, पानी वानी समाप्त। अच्छा वो चढ़ाई समाप्त हो गया क्या? ये देखिए जंगल ही जंगल है, कितना तो दिखाएं आप लोगों को। 2 मिनट का ब्लॉग बना रहे हैं आप लोगों को। देखिए अपन मस्त खुशबू आ रहा है हम लोगों को, प्रदीप जी को भी आ रहा है। आप कभी एकदम बांस के दूर तक केवल आपको जंगल ही नजर आ रहा है, कहीं कुछ नहीं, केवल इसमें अपना देखिए मजे कीजिए मस्त। का ही जंगल है ये। प्रदीप जी से आग्रह आराम से चलाएं। चलिए ठीक है।